Blessed be your name, Lord. Thank you, King of Glory. King of Glory, we praise your name. King of Glory, we exalt you. King of Glory, we exalt you. Blessed King of Glory, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Blessed be your name, blessed be your name, blessed be your name. Blessed be your name, blessed be your name. Blessed be your name, Lord. Blessed be your name, blessed be your name. Blessed be your name, Jesus of Nazareth. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. धन्यवाद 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 रक्तम जयम यीशु मसीह तेरे पवित्र रक्त की जय हो यीशु मसीह तेरे पवित्र रक्त की जय हो तेरे पवित्र रक्त की महिमा करते हैं हम्द करते हैं मदासराई करते हैं हम तेरा धन्यवाद करते हैं जिंदा खुदावन जिंदा खुदावन जिंदा खुदावन तेरा धन्यवाद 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 इब्राहिम के खुदावंद इसहाक के खुदावंद यकूब के खुदावंद इसराइल के रक्षक आपका धन्यवाद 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 हो धन्यवाद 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 हो खुदा आपका धन्यवाद हो लॉर्ड वी ब्लेस यू ब्लेस यू ब्लेस यू ब्लेस यू ब्लेस यू लॉर्ड वी प्रेज योर नेम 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 ब्लेस्ड जीसस ब्लेस्ड जीसस ब्लेस्ड जीसस हालेलुया Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Lord, we exalt you. Exalt you, exalt you, exalt you, exalt you. Bless you, bless you, bless you. Praise you, praise you, praise you, praise you. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, King of Glory, hallelujah. Hallelujah, glory, hallelujah. Hallelujah, King of Glory, hallelujah. Hallelujah, King of Glory. Hallelujah, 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 hallelujah. Thank you, Jesus, thank you, Jesus, thank you, Jesus. Thank you, Jesus, thank you, Jesus, thank you, Jesus, thank you, Jesus. Bless you, Lord. Bless you, Lord, Lamb of God. Bless you. Lamb of God, bless you, Lamb of God, bless you. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. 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 Jesus, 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 Jesus. Thank you, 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 Jesus. Jesus, Jesus. Thank you, Jesus. Jesus, Jesus, Jesus.
Thank you, Jesus, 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 Jesus. Thank you, Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Blood of the Lamb, blood of the Lamb, blood of the Lamb, blood of the Lamb. Blood of the Lamb, blood of the Lamb, blood of the Lamb, blood of the Lamb. Hallelujah, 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 hallelujah. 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 Exalt you, Lord, exalt you, exalt you, exalt you, exalt you, exalt you. Exalt you, Lord, exalt you, exalt your name, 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 exalt your name. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. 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 Thank you, Jesus of Nazareth. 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 Thank you, Jesus. Jesus, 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 Jesus. Jesus, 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 Jesus. Thank you, Jesus. Oh, hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus of Nazareth. Thank you, Jesus of Nazareth. Thank you, Jesus of Nazareth. Thank you, Jesus, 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 Jesus. King of glory, King of glory, King of glory. Blessed King of glory, blessed King of glory. Hallelujah. Blessed King of glory. Hallelujah. Blessed King of glory. Blessed King of glory. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Blessed, blessed King of glory. Blessed King of glory. Hallelujah. Hallelujah. Lord, we praise your name. Praise your name. Praise your name. Lord, we bless you. We exalt you, King of glory. We magnify your name, Lord. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. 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 Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Lord, we bless you.
Praise your name. जे अज दे दिन सब सुन दे हो आवाज यहोवा दी, ना पत्थर वांगर अपना दिल बनाओ तुसी भी। जो की तसी मरी बाविच जंगल दे दर में, ज्यो की तसी मरी बाविच जंगल दे दर में आ, कि जिस दिन दे विच की तसी हाँ मेरा इम्तिहान। जे अज दे दिन सब सुन दे हो आवाज यहोवा दी, तुहाडे अगले आने जद मैनू अजमाया सी, तुहाडे अगले आने जद मैनू अजमाया सी, हाँ कीता मेरा इम्तिहान मैनू अजमाया सी। जे अज दे दिन सब सुन दे हो आवाज यहोवा दी, हाँ चाली बार रे आसा मैं उना नाल बेजा, हाँ चाली बार रे आसा मैं उना नाल बेजा, ते बोलिया मैं किए ते है एक उम्मत खाता कार, ते बोलिया मैं किए तो है एक उम्मत खता का। जे अज दे दिन सब सुन दे हो आवाज यहोवा दी, हर वेले हुंदे रहंदे ने दिल जिन्ना दे गुमराह, हर वेले हुंदे रहंदे ने दिल जिन्ना दे गुमराह, ना रख दे मेरे रावां दी कुछ जरा भी परवाह, ना रख दे मेरे रावां दी कुछ जरा भी परवाह, के जिन्ना लई मैं खादी सौं विच अपने गुस्से दे, के जिन्ना लई मैं खादी सौं विच अपने गुस्से दे, मेरे आराम विच कदी भी ना दाखिल होणगे, मेरे कलाम विच कदी भी ना दाखिल होणगे। जे अज दे दिन सब सुन दे हो आवाज यहोवा दी, जे अज दे दिन सब सुन दे हो आवाज यहोवा दी, ना पत्थर वांगर अपना दिल
बनाओ तो सीढ़ी ना पत्थर वांगर अपना दिल, बनाओ तो सीढ़ी जे अज दे दिन सब सुन दे हो आवाज खुदावंदी, जे अज दे दिन सब सुन दे हो एक्सक्यूज मी खुदावन तेरा धन्यवाद हो, वी ब्लेस योर नेम लॉर्ड, वी ब्लेस योर नेम, ब्लेस योर नेम, ब्लेस योर नेम लॉर्ड, ब्लेस योर नेम, ब्लेस योर नेम लॉर्ड, वी ब्लेस योर नेम। हालेलुया, ब्लेस योर नेम लॉर्ड, हालेलुया। हालेलुया। साम 78 पे थोड़ा मेडिटेट कीजिए। लेट अस मेडिटेट ऑन साम 78। साम 78 इज अ वेरी विविड नैरेटिव एंड अ वेरी प्रोफाउंड पोर्ट्रेयल ऑफ द जर्नी ऑफ द चिल्ड्रन ऑफ इज़राइल थ्रू द वर्ल्डनेस। And the psalmist highlights the rebellion of the children of Israel against the Lord over and over again. In the wilderness, they were not obedient. In the wilderness, they were not seeker of the face of God. They repeatedly forgot the great and mighty things that the Lord did among them over and over again. And they never relinquished rebelling against the Lord. Since they continued to rebel, so the Lord was really wroth at them. Hebrews chapter number 3 verse number 10 says, so much so that God became so angry with the people of Israel that he swore in his own name. Bible says they provoked him. They provoked him to extreme anger that God decided that these people will not enter into my rest. Jesus said, your forefathers, they ate manna in the wilderness, but they all died and their graves are in the wilderness. Israeli log, Psalm 78 ke andar, bhajan likhne wala bahut khoobsurat portrayal karta hai, ki kaise Israeli log, मरुभूमि में बार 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 परमेश्वर के विरुद्ध बलवा करते थे, परमेश्वर के अद्भुत कामों को देखने के बाद भी, परमेश्वर के पराक्रम को देखने के बाद भी इसराइलियों ने मरुभूमि में परमेश्वर की प्रोविजन को देखा। मरुभूमि में कुछ भी नहीं है, there is nothing to eat, it's all desert all around, absolutely arid land which is parched by the sun heat, absolutely nothing grows in the wilderness, kuch bhi nahi hai marubhumi mein, phir bhi Yehova unhe marubhumi mein swarg se khilata hai. 40 saal wo jo manna hai vachan mein likha white rang ka tha और ऐसे लगता था जैसे हनी हो, उसके अंदर सारे न्यूट्रिएंट थे, जो भी आपको अच्छी सेहत के लिए चीज़ें चाहिए सब मन्ना में थी,
उन्होंने उसको मन्ना आपको मालूम क्यों कहा? मन्ना हिब्रू का मतलब होता है व्हाट इज दिस। जब उन्होंने बरसात की तरह उसे जमीन पर गिरते देखा तो उन्होंने कहा ये क्या है। और देखिए प्रभु ने कहा ज्यादा मत इकट्ठा करना, अपनी जरूरत के अनुसार इकट्ठा करना। अगर किसी ने कम इकट्ठा किया तो वो सुपर नेचुरली बढ़ गया, और अगर किसी ने ज्यादा इकट्ठा किया तो उसके अंदर कीड़े पड़ गए। परमेश्वर अपनी आज्ञा को इसराइलियों को सिखाना चाहता था, मेरी आज्ञा मानो। आज ईसाई लोगों को पता ही नहीं परमेश्वर की आज्ञा क्या है, उनको मालूम ही नहीं कि परमेश्वर किस बात से क्रोधित होता है, किस बात से खुश होता है। वो अपना जीवन और आचरण परमेश्वर को खुश करने वाला नहीं बनाते हैं। परमेश्वर ने उन्हें प्रोटेक्ट किया, प्रोविजन दी, प्रोटेक्ट किया, उनके शत्रुओं को हराया परमेश्वर ने। परमेश्वर ने इसराइली लोगों को हेल्दी एंड हार्टी रखा विल्डनेस में, कोई रोग बीमारी उनके पास नहीं फटकी। हालेलुया, दे वर ऑल हेल्दी एंड हार्टी। 25 लाख से 30 लाख के बीच लोग थे वो, कोई बीमार नहीं पड़ा। मुझे नहीं मालूम आपने कभी अध्ययन किया, परमेश्वर का कलाम बताता है कि इसराइलियों के जो जानवर थे उनसे 10 गुना ज्यादा थे। यदि वो 30 लाख थे तो उनके जानवर थे 3 करोड़। 3 करोड़ जानवरों को पानी पिलाने के लिए, अब आप हिसाब लगाएं, कम से कम 7-8 लाख पानी के टैंकर चाहिए उन्हें पानी पिलाने के लिए, इसराइलियों को स्नान करने के लिए, इसराइलियों को भोजन पकाने के लिए। मरुभूमि में कोई सोर्स नहीं है, रेगिस्तान में एक अबदी चट्टान उड़ के उनके संग चलती थी और वो चट्टान उन्हें पानी देती थी। पहला कुरिन्थियों 10:4 में प्रेरित पौलुस कहता है वो चट्टान कोई और नहीं बल्कि खुद प्रभु यीशु मसीह था। हालेलुया, परमेश्वर रात को आग का खंभा बनता था क्योंकि रेगिस्तान ठंडे हो जाते हैं, और दिन में बादल का, जलाल के बादल का साया। हालेलुया, लेकिन इसराइल फिर भी यहोवा के विरुद्ध बलवा करता था। मैं साम 78 भजन 78 निकालिए आप, 78 भजन में पूरा विविड पोट्रेयल है। तो मैं आपको इसराइलियों के रिबेलियन, इसराइल के पाप और इसराइल के बलवे के विषय में बताना चाहता हूं। अपनी बाइबल खोल के साम 78 निकाल लें और सुनिए आप उसका 9 वचन, भजन 78 का 9 वचन। इसराइल ने क्या किया? युद्ध के दिन में पीठ दिखा दी, हालेलुया। जब लड़ाई का दिन आया तो इसराइली पीठ दिखा दिए, हालेलुया। वचन में प्रभु कहता है जो हल पे हाथ रखता है और पीछे की ओर देखता है वो मेरे राज्य के लायक नहीं। बल्कि ये जी, ये रेफरेंस है 1 कुरिन्थियों 10:4, 1 कुरिन्थियों की पत्री 10 अध्याय और 4 वचन बताता है कि वो चट्टान कौन था। वो चट्टान था यीशु मसीह। तो इसराइल युद्ध के दिन पीछे मुड़ा, उन्होंने यहोवा की वाचा को तोड़ा। 78 भजन की 10 आयत में लिखा है दे ब्रोक द कवेनेंट ऑफ द लॉर्ड, यहोवा की वाचा को तोड़ दिया। तीसरा रिबेलियन, रिफ्यूज टू वॉक इन हिज वेज, उन्होंने उसके मार्गों में चलने से इनकार किया।
जबूर 78 वर्स नंबर 10, वो यहोवा के महान कामों को भूल गए, बड़े बड़े पराक्रम के काम जो यहोवा ने किए उन्हें स्मरण रखना चाहिए था, वो भूल गए, रिफ्यूज, दे फॉरगॉट हिज वर्क्स। साम 78 वचन नंबर 11, वर्स नंबर 11, और दे रिफ्यूज टू वॉक इन हिज लॉ, वो यहोवा की व्यवस्था में, यहोवा के नियमों में चलना नहीं चाहते थे। साम 78 वर्स नंबर 10। हालेलुया। पांचवी रिबेलियन, वो यहोवा के वंडर, अद्भुत काम, वंडर्स जो यहोवा ने किए वो भी भूल गए। वर्स नंबर 11, वर्स नंबर 17 में लिखा है, दे वेंट डीपर इनटू सिन, पाप में और गहरे चले गए। जब व्यक्ति रिबेलियन करता है तो पाप में और आगे और आगे और आगे चला जाता है। आपको मालूम भजन क्या कहता है साम 68 में? साम 68 में भजनकार कहता है, रिबेलियस सोल ड्वेल्स इन द विल्डनेस, बलवा करने वाला कभी कनान देश में नहीं पहुंचता, बियाबान में रह जाता है। देखिए यीशु मसीह ने कहा, तुम्हारे पुरखों ने चमत्कार देखे, अद्भुत काम देखे, मन्ना खाया, बियाबान में उनकी कब्रें बन गई। साम 68 के अंदर ये बड़ी अद्भुत सच्चाई लिखी है। साम 68 के अंदर परमेश्वर के कलाम की अद्भुत सच्चाई है। हालेलुया। आप पढ़िए, आप साम 78 का वर्स नंबर 78 का वर्स नंबर 18 आयत में क्या लिखा है, दे टेम्प्टेड गॉड बाय आस्किंग मीट, उन्होंने यहोवा की परीक्षा ली, यहोवा से विनती करके मांगा नहीं, प्रार्थना नहीं की, बल्कि यहोवा की अजमाइश की, गोश्त के लिए, मीट के लिए यहोवा परमेश्वर की अजमाइश की। 18 नंबर आयत, और यहोवा के विरुद्ध में बोला, यहोवा के विरुद्ध में मुंह मत खोलिए। उन्होंने आपस में यहोवा के विरुद्ध में, यहोवा की शान के विरुद्ध में बातें की, इसराइलियों ने। 19 आयत में लिखा है, साम 78 की 19 आयत के अंदर लिखा है, दे रिफ्यूज टू बिलीव इन गॉड, उन्होंने यहोवा के नाम पे विश्वास करना नहीं चाहा। 78 भजन की 22 आयत में लिखा है, उन्होंने यहोवा की मुक्ति को रिजेक्ट कर दिया। 22 आयत में लिखा, दे रिजेक्टेड द सालवेशन ऑफ द लॉर्ड। और 78 जबूर की 30 आयत पढ़े, वहां पे लिखा है, वो वासना में, लस्ट में, कामना में, गंदे कामों में आगे ही बढ़ते गए, दे कंटिन्यूड लस्टिंग इन द वर्ल्डनेस, कंटिन्यूड लस्टिंग, दे टू द लॉर्ड, दे डिड नॉट सीक हिम, दे डिड नॉट ऑनर हिम विद देयर लाइव्स, व्हाट दे डिड इन द वर्ल्डनेस, psalmist says in Psalm 78, he is singling out 70 rebellions, 70 terrible sins that they committed against the majesty of the king of Israel, so much so that God became wroth, and the writer of Hebrews says they provoked him to anger, they made him mad because of their persistent evil doing that God swore in his own name, and he said these people are so rebellious, they are so bent on evil and iniquity, they are stiff-necked, they have their hearts that always err, and they do not want to follow my ways. So he said, I'm not gonna take them into the land that I promised unto their father Abraham, Isaac, and Jacob, but they will all perish in the wilderness. Why did God take 40 years? Why did God bear them for 40 years? Why did not God annihilate them in an instant? He could have done that. But God took 40 years because he wanted to raise up another generation.
ड्यूरिंग दोज 40 ईयर्स इन द विल्डनेस चिल्ड्रन वर बॉर्न टू देम दोज चिल्ड्रन हु वर बिलो द एज ऑफ 20 गॉड टुक देम इन द लैंड ऑफ प्रॉमिस बिकॉज दे डिड नॉट पार्टिसिपेट इन देयर रेबेलियन डिड यू नो व्हाट वाज द रेबेलियन Of course, these were different 30 rebellions, but their greatest sin was in Numbers chapter number 13, when they sent the spies, and the spies went and saw the land was absolutely marvelous, but in the land they were giants. So 10 chiefs of the 12 tribes of Israel, they began to grumble and murmur. They became so negative when they saw the giants. They saw themselves as grasshoppers, and giants, of course, were as lofty as great trees. They became so much fear and panic-ridden that they spoke things that made God angry. In Numbers chapter number 13 and 14, you find the whole story. Then God was angry. He said, "Now, 40 years you will roam in the wilderness. You will never enter the land of promise." And God, during those 40 years, raised a new generation. खुदावंद एक नई पीढ़ी खड़ी करेगा अगर आप खुदावंद के संग नहीं चलोगे सही तो आपको 40 साल देगा मरुभूमि में घूमने के लिए भटकने के लिए आप में से एक नई पीढ़ी तैयार करेगा यहोवा आपको नहीं ले जाएगा कनान वो उस नई पीढ़ी को लेके जाएगा अगर आप बलवा करना परमेश्वर के विरुद्ध में खड़े होना नहीं छोड़ेंगे इज़राइल ने यहोवा पे विश्वास नहीं करना चाहा साम 78 वर्स नंबर 22 और वर्स नंबर 22 पढ़ें दे रिजेक्टेड हिज सालवेशन उन्होंने उसकी मुक्ति को त्याग दिया दे कंटिन्यू टू लस्ट 30 वचन में लिखा है वासना में जलते रहे और 12th रेबेलियन क्या है दे परसिस्टेड इन सिन साम 78 वर्स नंबर 32 दे डिड नॉट अबेंडन सिनिंग अगेंस्ट द लॉर्ड बट कंटिन्यूड सिनिंग डिस्पाइट द प्लेग्स दैट स्ट्रक देम डिस्पाइट द टेरेबल जजमेंट्स दैट केम अपॉन देम दे कंटिन्यूड जब उनके ऊपर सजाएं आईं बलाएं आईं यहोवा ने उनको दंड दिया तो भी वो पाप करने से हटे नहीं दे परसिस्टेड इन सिन वर्स नंबर 32 पढ़ लीजिए और 13वां उनका रिवेलियन दे परसिस्टेड इन अनबिलीफ वो अविश्वासी बने रहे उन्होंने विश्वास नहीं किया यहोवा पे 32 वचन पढ़ लीजिएगा साम 78 वर्स नंबर 32 दे फ्लैटर्ड गॉड वर्स 36 यहोवा की फ्लैटरी की यहोवा की उपासना नहीं की यहोवा को धन्यवाद बलिदान नहीं चढ़ाया बल्कि यहोवा को फ्लैटर किया और 36 वचन में लिखा है दे लाइड टू गॉड वो यहोवा के आगे झूठ बोलते थे वर्स 36 साम 78 लिव्ड इन रिबेलियन वो रिबेलियन में ही बलवे में ही जिंदा रहे वर्स नंबर 37 रिफ्यूज टू बी फेथफुल और सबसे बड़ी बात सुनिए वो कभी यहोवा के वफादार नहीं थे आपको मालूम आज मसीहों में वफादारी नहीं है मैंने भाई और बहनों अपने जीवन में बहुत भले भले काम किए कई लोगों के लिए कई सेवकों को चर्च बना के दिया कई जगह लैंड भी खरीदा घर भी बना के दिए बहुत सारी सहायताएं की बच्चों के एजुकेशन के लिए बहुत सारे और काम ये मैं सब प्रभु की महिमा के लिए बता रहा हूँ और यदि किए तो प्रभु ने बल दिया उस बल से किए लेकिन मैंने देखा लोगों को उनमें वफादारी नहीं है ज़रा भी वफादारी आत्मा का एक फल है जो आत्मा में चलता है उसके अंदर वफादारी अंदर से पैदा होगी ये यहोवा के वफादार नहीं थे इसराइली लोग 37 वचन में लिखा साम 78:37 और यहोवा को बार बार क्रोध दिलाते थे साम 78 वर्स नंबर 40
और 40 साल इन्होंने यहोवा का दिल दुखाया, 40 साल। वचन नंबर साम 78 वर्स नंबर 40 पढ़ लीजिए, इब्रानियों की पत्री 3:16-18 पढ़िए। यहोवा 40 साल तक इन्हें मन्ना खिलाता था, 40 साल तक इनके ऊपर जलाल का बादल बन के उतरता था, आग का खंभा भी बनता था, इनके शत्रुओं को परास्त भी करता था, लेकिन तो भी यहोवा परमेश्वर इनसे खुश नहीं था। क्या कभी आपने जानना चाहा, प्रभु से पूछा है आपने, प्रभु आप मेरे जीवन से खुश हो या नहीं? या सिर्फ आप ये सोचते हो, ओ जी मैनू तो बहुत बरकतां जी, मैनू तो बहुत ब्लैसिंगां जी। या आप ब्लैसिंगों को ही पैमाना बना रहे हैं। इसराइल को ब्लैसिंग दी पर वो इसराइल से खुश नहीं था। बरकतों को कभी पैमाना मत बनाएं कि आप तो बड़े प्रॉस्पर हो, बड़ा अमीन बोलते हो, बड़ी बरकतें हैं, बड़ी गाड़ी है, बड़ा बंगला है, तो प्रभु आपसे खुशी होगा। हो सकता है प्रभु ने संसारिक चीजें दे के आपसे पीछा छुड़ा लिया हो। हालेलुया। तो ये लोग वफादार नहीं थे। वफादार रहें भाई और बहनों। अगर आप आत्मा पाए हो ना, आत्मा में चलते हो, तो वफादारी दिखाएं अपने जीवन से, प्रभु के प्रति भी और एक दूसरे के प्रति भी। हालेलुया। वो प्रभु को क्रोध दिलाते थे, 40 वचन, और मैंने बताया 40 साल यहोवा को ग्रीव किया, शोकित किया। 40 साल यहोवा उनसे गुस्से में था, ही वॉज वेरी एंग्री, लेकिन उनको सब कुछ चीजें देता रहा। तो आप भी अपने जीवन पे गौर करें, कहीं इससे ना खुश हो जाएं कि आपको संसारिक चीजें मिल गई, तो प्रभु आपके जीवन और चरित्र को देखता है। क्या है आपका जीवन और चरित्र? 20वां रिबेलियन और 20वां पाप इज़राइल का मरुभूमि में, वो पीछे हट गए। साम 78 वर्स नंबर 42, दे टर्न बैक। प्रभु यहोवा कहता है, जो पीछे हटेगा उससे मेरी आत्मा कभी खुश नहीं होगी। प्रभु यहोवा कहता है, हम आगे बढ़ें, पीछे नहीं हटे। हालेलुया। उन्होंने यहोवा परमेश्वर को सीमित कर दिया। उन्होंने सोचा शायद यहोवा बहुत छोटा है, लिमिटेड है। हालेलुया। महाप्रतापी परमेश्वर को इसराइलियों ने लिमिट किया, छोटा बनाया। साम 78 वर्स नंबर 41 पढ़ें। रिमेंबर्ड नॉट हिज डिलीवरेंस, यहोवा के छुटकारों को याद नहीं किया उन्होंने। वर्स 42, साम 78 वर्स 42, भूल गए यहोवा के महान उपकारों को, अद्भुत कामों को भूल गए। आपको भाई और बहनों गवाही क्यों देनी होती है यहोवा के महान कामों की? ताकि आप एक मेमोरियल बना सकें। मेमोरियल समझते हैं, एक यादगार बनाएं कि यहोवा ने कितने बड़े बड़े काम किए, और उसे अपनी आने वाली पीढ़ियों को सिखाएं, और यहोवा की गवाही कौमों कौमों के आगे दें जाके। जब आप गवाही देंगे, आप शुक्रगुजारी की आत्मा से भरे रहेंगे। हालेलुया। इज़राइल ने प्रभु के कामों को भूल गया, भूल गए, उसकी छुटकारों को याद नहीं किया, उसके बड़े बड़े चमत्कारों को याद नहीं किया। 78 जबूर की 43 आयत में पढ़ें, जो चिन्ह चमत्कार यहोवा ने दिखाए इजिप्ट में, वो भी भूल गए। मिस्र के बड़े बड़े काम, इतनी बड़े साम्राज्य को परमेश्वर ने घुटनों पे ला दिया। फिराउन और उसके रथ और घोड़ों को महासमुंदर में डुबो के मार दिया, लाल समुंदर को फाड़ दिया, पानी दीवार बन के खड़ा हो गया, आग भेजी, शत्रु उन्हें छू नहीं पाए, और आंधी भेज के सूखी भूमि तैयार की, और मरुभूमि में उन्हें ले चला, लाल समुंदर को फाड़ के रास्ता बना के। ये सब काम इज़राइल भूल गया। और साम 78 वर्स नंबर 66 पढ़ें, दे टेम्प्टेड गॉड एंड प्रोवोक्ड हिम,
उसकी परीक्षा ली और उसको गुस्सा दिलाया इसराइलियों ने। और वर्स नंबर 56 पढ़ें, वो भी वर्स नंबर 56 है, ये भी वर्स नंबर 56 है। 25वां रिबेलियन इसराइल का, 25th, दे केप्ट नॉट हिज टेस्टमेंट, उसकी कमेंडमेंट, उसकी आज्ञाओं को नहीं माना। और 57th वर्स, साम 78:57, दे बैकस्लिड, वो पीछे मुड़ गए, बैकस्लाइडर, पीछे मुड़ने वालों से प्रभु प्रसन्न नहीं होता, पीछे मुड़ने वालों को शैतान खींच के ले जाता है, इसलिए आगे बढ़ें। 27th उनका पाप क्या था, डेल्ट अनफेथफुली विद गॉड, परमेश्वर से वफादार नहीं थे। भाई और बहनों सुनिए ध्यान से, अगर आपके अंदर वफादारी नहीं है ना, आप प्रभु को नहीं जानते। वफादार होना चाहिए आपको, सुन रहे मेरी बात आप सभी लोग, उनके भी वफादार रहें जिन्होंने आपके जीवन, जिनको प्रभु ने इस्तेमाल किया आपके जीवन में बरकत खोलने के लिए, उन्हें भी मत भूलिए। और सबसे बढ़ के यहोवा के, अगर आप यहोवा के वफादार रहेंगे ना, तो आप एक दूसरे के प्रति भी वफादार रहेंगे। वो वफादार नहीं थे और अनफेथफुल थे, अनफेथफुल समझते हैं धोखा देने वाले। हालेलुया। उनका 28वां पाप क्या था, वो झूठ बोलते थे और हिपोक्रिट थे, पखंडी थे, झूठ बोलते थे और पखंड का जीवन जीते थे। साम 78 वर्स नंबर 57, 78 जबूर की 57, 57th वर्स, धोखा करते थे और पखंडी थे। ये धोखे का रूप बहुत जबरदस्त है, विश्वासियों में और पादरियों में भी बहुत काम करता है, पीठ के पीछे खंजर घोपते हैं। जब किसी से कोई काम होता है तो बहुत झुकते हैं, मीठे बनते हैं, जैसे अपना मकसद खत्म हुआ। वो लोग सोचते हैं कि शायद यहोवा परमेश्वर को समझ नहीं है, यहोवा परमेश्वर आपके चरित्र को, आपके जीवन को जानता है। आपने ऐसा करके अपनी जिंदगी के दरवाजे बंद कर दिए बरकतों के, और शैतान के लिए दरवाजे खोल दिए। हालेलुया। 29वां पाप इनका क्या था, साम 78 78 जबूर की 59 वर्स पढ़े। ये लोग 58 वर्स पढ़े, ये लोगों ने मूर्ति पूजा की, दे कमिटेड आइडोलेट्री, मूर्ति पूजा की। और 30वां जो इन्होंने पाप किया जिससे खुदावंद को क्रोध आया, वो है वर्स नंबर 58 में, साम 78 के 58 में, दे मूव्ड गॉड टू जेलसी विद ग्रेवन इमेजेस। वो मूर्तियां रखते थे, इतने बड़े बड़े काम देखने के बाद भी, मरुभूमि में भी, और उन्होंने यहोवा को जलन दिलाई, क्रोध दिलाया। 30 रिबेलियन थे ये 78 भजन के अंदर जो इज़राइल ने पाप किए, और यहोवा क्रोधित हुआ बनी इसराइल से। देख रहे हैं आप, उस उनके ऊपर आग का खंबा है, स्वर्ग से मन्ना बरस रहा है, और यहोवा की हजूरी का दूत आगे आगे चल रहा है, और परमेश्वर उनके युद्ध भी लड़ रहा है, तो भी इसराइली लोग क्या कर रहे हैं, इसराइली लोग मूर्तियों की पूजा कर रहे हैं। ऐसा ही है क्रिश्चियनों का भी हाल, ईसाइयों का, इतनी बेवफाई, इतना धोखा प्रभु को देते हैं, उसे बार बार क्रोध दिलाते हैं, प्रवोक करते हैं, जैसे इज़राइल करता रहा वैसे वो भी करते हैं। आपको मालूम वचन में क्या लिखा, वचन में लिखा है यहोवा परमेश्वर ने ये सब बातें लिखवाई कलाम में हमारी मिसाल के लिए, ताकि ये पिटफॉल ना हो हमारे जीवन में।
और हम सीधे मार्ग पे चलने पाए यहोवा के। हालेलुया, सीधे राहों पे चले भाइयों बहनों, वफादारी से, सदाकत से, सच्चाई से चले यहोवा के पीछे। हालेलुया, यहोवा मैं पुकार दहा, मेरे वल तू छेतिया, यहोवा मैं पुकार दहा, मेरे वल तू छेतिया, जदों पुकारा मैं तेनू खुदाया, जदों पुकारा मैं तेनू खुदाया, सुन ले मेरी गल कन ला, मेरे वल तू छेतिया। यहोवा मैं पुकारदा, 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 मेरे वल तू छेतिया। दिल ना होवे मेरा बदी तो मायल, दिल ना होवे मेरा बदी तो मायल, दुष्टा नाल बैठे ना जा, मेरे वल तू छेतिया। यहोवा मैं पुकारदा, मेरे वल तू छेतिया, जिमें कुर्बानी शामा दी होवे, जिमें कुर्बानी शामा दी होवे, हाथ चुक तेथों मैं मंगा दुआ, मेरे छेतिया। यहोवा मैं पुकारदा, मेरे वल तू छेतिया, यहोवा मैं पुकारदा, मेरे वल तू छेतिया, यहोवा मैं पुकारदा। भाई और बहनों, ये 30 रिबेलियन जो मैंने आपको बताए इज़राइल के, अपना चरित्र ऐसा बनाइए कि ये बातें आपके जीवन में ना हों। यहोवा से प्रीति करें। हालेलुया, यहोवा से प्रीति करें। हालेलुया, हाले, लव हिम, लव द लॉर्ड योर गॉड विद ऑल योर हार्ट, विद ऑल योर माइंड, विद ऑल योर सोल, विद ऑल योर स्ट्रेंथ, फॉर दिस इज द फर्स्ट एंड द फोरमोस्ट कमैंडमेंट। तू अपने प्रभु परमेश्वर यहोवा से पूरे दिल से, पूरी जान से, पूरे मन से, पूरी शक्ति से प्यार कर, यही सबसे बड़ी आज्ञा है। यहोवा परमेश्वर को मानना नहीं है। कई बार मैं सुनता हूँ ईसाई लोग कहते हैं, जी असी तो यीशु मसीह नूं मानदे हां। वचन में लिखा है, यकूब अपनी पत्री में लिखता है, उसे दुष्टात्माएं भी मानती हैं और कांपती भी हैं। अगर आप नामधारी ईसाई हो ना, आप केवल ये कहते हैं हम तो यीशु मसीह को मानते हैं, तो आप तो आधा काम कर रहे हो। आपसे दुगना काम तो बदरुएं करती हैं दुष्टात्माएं, वो यीशु मसीह को मानती भी हैं और थर थर कांपती हैं। आप तो जरा भी नहीं कांपते यीशु मसीह से। तो यीशु मसीह को, यहोवा पिता को मानना नहीं है, यहोवा से प्यार करना है, इश्क करना है। हालेलुया, प्रभु यहोवा आपसे प्यार भाल रहा है, ढूंढ रहा है। मेरे 3 बेटे हैं,
छोटा बच्चा मेरा, छोटे बच्चे हैं, जब वो मुझे हग करते हैं, छोटा बच्चा मुझे किस करता है, मेरा रोम रोम ऐसे ना आनंद से झूमने लगता है। मैं बाप हूँ, मैं अपने बच्चों से प्यार करता हूँ, लेकिन मेरे दिल के अंदर एक ऐसा कोना है जो मेरे बच्चों का प्यार, जो चाहता है कि मेरे बच्चे मुझे प्यार करें। मसीह लोगों ने परमेश्वर को प्यार करना नहीं सीखा है। ईसाई लोगों ने सीखा है दुआ करो थोड़ी देर, आधा घंटा, 10-15 मिनट प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, जबूर गाओ, गीत गाओ, बाद में सानू प्रभु ये दे दे, सानू प्रभु वो दे दे, ओनू ये दे दे, मेरी भूआ नू ये दे दे, मेरी चाची नू ये दे दे, मेरी मासी नू ये दे दे। ब्लैस मी क्लब हैं लोग, ब्लैस मी, ब्लैस मी, ब्लैस मी, बरकत दे, बरकत दे, बरकत दे, बस यही है काम। वो तुम्हारा बाप है, उसे भी कुछ दिया कभी आपने? फिर आप कहोगे जी साढ़े कोल की है जी देन लई, टुट्टा तुहाडे कोल कुछ नहीं देन लई, पर तुहाडे कोल दुनिया दे आनंद मानन लई, ब्याह शादी हो, ऐसे काम हो तो वहाँ खूब पैसा उड़ाते हैं, और प्रभु के लिए कहते हैं जी हमारे पास क्या है देने के लिए, आपके पास मेरे पास बहुत कुछ है, क्योंकि मेरे अंदर अगर मेरे पास कुछ नहीं प्रभु को देने के लिए तो परमेश्वर ने तो मुझे कंगाल रखा है। परमेश्वर ने मुझे अपरंपार आशीषों से, बरकतों से, धन से, संपदा से, यश से, गौरव से, गरिमा से भरा पड़ा है मुझे परमेश्वर ने। मैं ओवरफ्लो करता हूँ ताकि मैं परमेश्वर के चरणों में चढ़ा सकूँ। हालेलुया, हालेलुया, उसके चरणों में वार दीजिए सब कुछ। धन तो है ही कुछ नहीं, व्हाट इज मनी, इट्स नथिंग। हालेलुया, उससे प्यार करें। परमेश्वर से प्यार करना सीखें, आओ उससे प्यार करें, जिसने हमसे प्यार किया, आओ उससे प्यार करें, जिसने हमसे प्यार किया, खून बहाया जान भी दी, खून बहाया जान भी दी, कैसा सच्चा प्यार किया, आओ उससे प्यार करें, आओ उससे प्यार करें, जिसने हमसे प्यार किया, आओ उससे प्यार करें, जिसने हमसे प्यार किया, खून बहाया जान भी दी, खून बहाया जान भी दी, कैसा सच्चा प्यार किया, आओ उससे प्यार करें। मौत के साए दूर हुए हैं, मौत के साए दूर हुए हैं, जीवन रखते नूर हुए हैं, मौत के साए दूर हुए हैं, जीवन रखते नूर हुए हैं, खून बहाया जान भी दी, खून बहाया जान भी दी, सच्चा मुझसे प्यार किया, आओ उससे प्यार करें, आओ उससे। कभी अपने जीवन में 3 दिन निकालिए, 7 दिन निकालिए, प्रभु को बस यही कहें, प्रभु मैं तुझसे प्यार करता हूँ। जबूर लिखने वाला क्या कहता है, भजन लिखने वाला, प्रेम रखता हूँ मैं, प्रेम रखता हूँ मैं, प्रेम रखता हूँ मैं, क्योंकि यहोवा ने मेरे गिड़गिड़ाने को सुना है, प्रेम रखता हूँ मैं, प्रेम रखता हूँ मैं, प्रेम रखता हूँ मैं। गाइए, मृत्यु की रस्सियाँ मेरे चारों ओर थी, मृत्यु की रस्सियाँ मेरे चारों ओर थी, और मैं अधोलोक
की सकेती में पड़ा था प्रेम रखता हूँ मैं, प्रेम रखता हूँ मैं, प्रेम रखता हूँ मैं, इसीलिए तो यहोवा ने मेरे गिड़गिड़ाने को सुना है, प्रेम रखता हूँ मैं। भजनकार कह रहा है क्योंकि मैं यहोवा से प्यार करता हूँ इसलिए यहोवा ने मेरा गिड़गिड़ाना सुना है। मृत्यु की रस्सी है, मौत की रस्सी मेरे जीवन की गवाही है। मुझे एक बार नहीं कई बार मौत की रस्सियों ने बांधा और मैंने यहोवा की दुहाई दी। वो आया और उसकी करुणा ने मौत की रस्सियों को तोड़ दिया। भाई और बहनों, यदि आप ऐसा गिड़गिड़ाना सीख लेंगे, चर्चों के अंदर आपने बनावटी दुआएं करना सीखी हैं, केवल बनावटी दुआएं, वहाँ पे शब्द होते हैं, भावना नहीं है। शब्द तो बहुत बोले हैं आपने लेकिन ऐसी प्रार्थना करना सीखा नहीं। भजनकार कहता है इसीलिए तो यहोवा ने मेरे गिड़गिड़ाने को सुना है। मैंने आपको अप्रैल या मई मंथ में टीचिंग दी थी, अलग अलग प्रार्थनाएं। प्रार्थना की बहुत डायमेंशंस हैं, प्रार्थना की बहुत ऊंचाइयां हैं और प्रार्थना की बहुत गहराइयां हैं। एक ही तरह की प्रार्थना नहीं है, बहुत गहरी से गहरी प्रार्थनाएं हैं। वो प्रार्थनाएं करना हमें सीखना है यहोवा की शरण में जाके। हालेलुया। केवल बनावटी रस्मी सी दुआएं नहीं जो आप करते हो उनसे कुछ नहीं। अब आप देख लीजिए अपने जीवन में उन प्रार्थनाओं से क्या आपके जीवन में हासिल हुआ है। तो भाई और बहनों, यदि यहोवा से प्यार करेंगे तो यहोवा परमेश्वर आपके अंदर स्टर करेगा ऐसी प्रार्थना करने की कुदरत। तो किसी न किसी तरह से कोई आवाज़ आने लगती है, कुछ होने लगता है और मैं उठ जाता हूँ। तो आज भी मैं उठा, आवाज़ सी आ रही थी टिन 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 करके। मैंने कोई अलार्म नहीं लगाया था, पता नहीं फ़ोन में मैसेज आने लगे और रात भर नहीं बोला, वो बोलने लगा 3 बजे और मैं उठ गया। तो प्रतिदिन मैंने एंजल्स को देखा जो मुझे सुबह आके उठाते थे। मैंने प्रभु की हजूरी देखी, प्रभु ने मुझे उठाया कई बार। एक बार प्रभु ने मुझे उठाया 3 o'clock और प्रभु मुझे कहते हैं वो गीत गा मेरे लिए, मुझे वो गीत बहुत अच्छा लगता है। भाई और बहनों, तब से मैं नया नया प्रभु में था, 28 साल पहले 28-29 साल, तब मैंने सीखा कि मैं प्रभु के लिए गाऊंगा, मैं लोगों को परफॉर्म नहीं करके दिखाऊंगा, लोगों को टैलेंट नहीं दिखाऊंगा, मैं जब भी गाऊंगा प्रभु के लिए गाऊंगा। हालेलुया। और जो धुन, जो राग, जो गीत, जो नगमे खुदावंद मुझे देगा वो उसके लिए होंगे। हालेलुया। लव द लॉर्ड। सबसे बड़ी आज्ञा क्या है? प्रभु से प्यार कर। प्रभु को मानना नहीं है, लोग धर्म को मानते हैं, लोग विचारधारा को मानते हैं, संस्कृति को मानते हैं, परंपराओं रीति रिवाजों को मानते हैं। हमारा परमेश्वर जिंदा है। हालेलुया। आपने कभी प्यार की बातें प्रभु से की नहीं, आप हमेशा प्रार्थना में ये दे दे, वो दे दे, ये कर दे, वो कर दे, अचमत्कार कर दे, वो चिन्ह दिखा दे, ये कर दे, ऐसे ही गए प्रभु के पास। प्रभु बहुत ठगा महसूस करता है कई बार। प्रभु सोचता है ये लोग मुझे चिराग में से निकलने वाला जिन समझते हैं, ये मुझसे प्यार नहीं करते। जरा कल्पना करें, जब आप मान लो स्वर्ग में चले गए, अनंत काल का जीवन आपको मिल गया, तो वहाँ भी प्रभु को जाके ये कहोगे ये कर दे वो कर दे ये कर दे वो कर दे ये कहोगे? परमेश्वर से प्यार करना सीखें। ये उपवास हमने इसलिए रखे क्योंकि हम प्रभु से प्यार करते हैं, इसलिए नहीं कि प्रभु की बाजू को ट्विस्ट करके काम करवाना चाहते हैं प्रभु से। ये
प्रेम है जो झरने की तरह बहता है, और ये प्रेम आपके अंदर से तब बहेगा जब यीशु मसीह आपके अंदर अपना प्रेम डालेंगे। जब तक आपको मिला नहीं, आप देंगे कहाँ से? बहुत सारे लोगों को सुसमाचार देना चाहते हैं, लेकिन खुद उनके जीवन में सुसमाचार नहीं है। अगर खुद आपके दिल में यीशु मसीह विराजमान नहीं है तो दूसरों को यीशु मसीह कैसे देंगे? भाई और बहनों, पहले खुद तो हासिल कर लो। लोग इतनी उतावली में हैं प्रचार करने की, ऑनलाइन जाके लोगों को बताने की, कि उनके पास वो समय लेते नहीं प्रभु को हासिल करने का, पाने का, प्रभु की गहराइयों को जानने का, ताकि आपको मिल गया आप लोगों को दे सकें। यूहन्ना अपनी पत्री पहला यूहन्ना पहले अध्याय के पहले वचनों में क्या लिखता है कि वो जीवन जो पिता के साथ था, अनंत जीवन, अद्भुत जीवन, वो जीवन प्रकट हुआ, वो लहू और मांस की सूरत में आया। उस जीवन को हमने देखा अपनी आँखों से, उस जीवन को बहुत करीब से देखा, वरन अपने हाथों से छुआ है, उस जीवन को टटोला है हमने। उसी जीवन की अब हम आपको गवाही देते हैं। हालेलुया, जो आपने पाया है वही किसी को दे सकते हो। इसलिए इन दिनों में प्रभु के चरणों में बैठें, प्रभु को भरने दें आपको अंदर से गहराई तक, ताकि यीशु मसीह झरने के रूप में बह निकले आपके अंदर से, जीवन के जल की नदियाँ। भाई और बहनों, मैं सेवकाई एक प्रोफेशन के रूप में नहीं करना चाहता। मैंने प्रभु से बोला 30 साल पहले, प्रभु ये प्रोफेशन नहीं होगा। जैसे लोगों ने बनाया ना प्रोफेशन, पूरा बिजनेस टाइप बनाया है सेवा को, पूरे बिजनेस प्रोफाइलिंग बनाई हुई है सेवकाई की, ये नहीं है सेवा का स्वरूप जो बहुत सारी सेवकाइयों में आप देख रहे हो। ये नहीं है सेवा का स्वरूप। यीशु मसीह को देखें, उसकी सेवा का स्वरूप। यीशु मसीह की नकल करनी है सिर्फ। हालेलुया, वो है सेवकाई। समझ रहे हैं आप? जो प्रेम के द्वारा फूट निकलती है, परमेश्वर के लिए प्रेम से फूट निकलती है। हालेलुया। आज अंतिम दिन है उपवास का, आज हम प्रभु भोज करेंगे शाम को। जो आप में से प्रभु भोज लेना चाहते हैं, अपने घर में किशमिश भिगो लीजिए थोड़ी सी, और उसको दोपहर को भिगो रखें, फिर उसको ग्राइंड कर लेना अच्छी तरह ब्लेंडर में, वो प्यूरी सी बन जाएगी, जूस टाइप बन जाएगी। और एक रोटी बनाना, ताज़ी रोटी, शाम को जब उसको बेलोगे रोटी को, छुरी से 39 बार उसके अंदर छोटे छोटे टक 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 कर देना, 39। फिर उस रोटी को तवे पे सेक के रख लेना, वो रोटी और दाख रस से प्रभु भोज करेंगे। हालेलुया, ये प्राश्चित का दिन है, कल का दिन प्राश्चित का दिन है, योम किपुर है। हालेलुया, हम टूटे दिल से, पश्चाताप से भरे दिल से परमेश्वर के सन्मुख जाएंगे, ताकि परमेश्वर की करुणा पर हो, अपने आप को हलीम करेंगे, दीन करेंगे। हालेलुया, परमेश्वर के सन्मुख। तो सब आप जो मेरी आवाज़ सुन रहे हो, मैं 9:30 बजे एग्जैक्ट प्रार्थना करूंगा, केवल प्रार्थना होगी। हम सब मिलके प्रार्थना करेंगे, आपके जीवन के लिए भी प्रार्थना करेंगे। 9:30 एग्जैक्ट हम प्रार्थना करेंगे, पूरे 9:30 पे आप आ जाइएगा प्लीज़। सिर्फ आधे घंटे की प्रार्थना होगी, उसके बाद हम शायद कहीं जाएंगे और वहाँ प्रार्थना करेंगे। तो प्लीज़ 9:30 पे लौटिएगा एग्जैक्ट, और दूसरों को भी बता दीजिए, और मिस मत करना 9:30 की प्रेयर। हालेलुया, आज प्रभु का दिन है, रविवार है, और यदि प्रभु को आप कोई भेंट देना चाहते हैं, बीज बोना चाहते हैं, तो ज़रूर कीजिएगा। मैं अब कहता हूँ पर लोग रिस्पॉन्ड नहीं करते। अगर नहीं करते हो तो मेरा कोई लॉस नहीं है उसमें, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। मेरा फ़र्ज है आपको प्रभु के वचन को पूरा बताना, कि प्रभु के लिए आपको बोना चाहिए। हालेलुया, अगर नहीं बोते हो आपकी मर्जी है, यू कैन कीप द मनी विद यू, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं, आई डोंट केयर। अगर आप बोगे तो प्रभु आपको आशीषित करेगा फाइनेंशियल एरिया में।
जीवन का जो रूप, जो चीज़ आप बोओगे उस पे आशीष आएगी। यदि आप सेवा करते हो ना मेहनत करके, प्रभु की, प्रभु के कामों में मेहनत करते हो, लेबर करते हो, तो फिजिकली आपको बरकत देगा। मेंटली काम करते हो मेंटली देगा, स्पिरिचुअली करते हो स्पिरिचुअली देगा, फाइनेंशियली करते हो फाइनेंशियली देगा। वचन में लिखा है कुरिन्थियों की पत्री में, जो कम बोएगा कम काटेगा, जो ज़्यादा बोएगा ज़्यादा काटेगा, जो बिल्कुल नहीं बोएगा वो बिल्कुल नहीं काटेगा, ये वचन है। तो पवित्र आत्मा तो हमारे दिल से बोलता है, लेकिन इंसान पैसे के मामले में कभी प्रभु की आवाज़ नहीं सुनता, ये बिल्कुल सच्ची बात है। मेरे अपने दिल को, जीवन को मैंने परखा कई साल पहले, इसलिए जैसे प्रभु मेरे दिल में कोई चीज़ डालता है ना देने की, कुछ करने, मैं उसी समय दे देता हूँ तुरंत, या मैं किसी को बताता हूँ ताकि मैं कमिटेड रहूँ, अपनी बीवी को बताऊँगा ताकि बाद में मैं मुकर ना जाऊँ, अपने आप को कमिट करता हूँ।